जू के अंदर आ चुके हैं और यहाँ पे लगे हैं 80 रुपीज़ पर हेड, 40 रुपीज़ लगे हैं। तो आपको यहाँ का सारा सीन दिखाते हैं जू के अंदर का कि जू में क्या क्या है। तो वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। ट्रिज भी देखने के लिए मिलेगा, आपको दिखाते हैं जूम करके। शुतुरमुर्ग सारा यहीं का पिक है। हाँ यहाँ पे है। केज के अंदर ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे शुतुरमुर्ग भी है। जूम करके दिखा रहे हैं आपको। मैं रैंप वॉक कर रहा ना। ये ठीक लग रहा है, लेकिन बुढ़ा हो गया लग रहा था। अब जवाने फर्स्ट तो छोड़िए ना जानवर। आँख देख कितना डेंजर दिख रहा है इसका। मेरे उतना लंबा है लेकिन ना, सिंगल है यहाँ पे। इसको मन नहीं लग रहा अकेले, देख रहा है। रिलेशनशिप में होगा लग रहा है किसी के साथ। तो है भी नहीं तो इसीलिए तो अलग कर दिया गया। बता दें यहाँ पे अभी भी टाइगर जिंदा है। तो चलिए आपको दिखाते हैं टाइगर जिंदा है। देखिए आप यहाँ पे छुप गया देख के। उधर चलिए, टाइगर जिंदा है। इस और क्लोज आ रहा है। ले ले। उसको भी पता चल गया, मैं टिकट लेके आया ना। चल भाग जाते वापस चल रहे चल बे बहुत पास जंगल का राजा। यहाँ पे इंडियन टाइगर है, क्या लिखा वहाँ पे? इंडियन टाइगर, भारतीय बाघ। ये शायद भारत का। यहीं पे पैदल है, यहीं पे घुस गया। देख रहा। ये अनुष्का ही मलिक है। वही सोच रहे विराट कोहली आजकल चल क्यों नहीं रहा। देख सकते हैं यहाँ पे एक अनुष्का है, एक मलिक है। अनुष्का शर्मा यहीं आई। देखिए जू हनुमानजी जू के नाम से जाना जाता है और ये रांची रामगढ़ मार्ग में स्थित है। अगर आप रांची में रहते हैं तो ये रांची से लगभग 12 या 15 किलोमीटर के आसपास में है। तो आप यहाँ अगर आने का सोच रहे थे एक बार आके यहाँ विजिट करें। और ये पिकनिक के लिए बेस्ट जगह है। यहाँ पे आप अपने फैमिली लोगों के साथ आ सकते हैं। ये जगह बहुत ही अच्छा है, आओ एक बार विजिट करो इस जगह को। ये है जंगली बिल्ली। देख लग रहा शेर चल रहा है, देख ना चाल देख रहा है, शेर जैसा है साला। कपल है। देख सकते हैं आप, ये शेर खान थोड़ा बुढ़ा हो चुका है। सामने आया। अब लग रहा है मेरा टिकट का पैसा वापस आ रहा है। बैठ गया, साउंड मार रहा, देख रहा, आवाज दे रहा, भूख लगा है। यही चिल्ला रहा था, हम बोले ना। पिकनिक के लिए यहाँ पे आओगे तो ये जगह आपको दिखाता हूँ। ये जगह बेस्ट है यहाँ के लिए। ये देख सकते हैं मेरे पीछे ग्राउंड है। यहाँ पे बैठने के लिए यहाँ पे स्पेस ज़्यादा दिया गया है। ये थोड़ा गार्डन टाइप हो गया है, गार्डन है। और यहाँ पे बच्चों के लिए भी अच्छा है, यहाँ पे खेलने के लिए जगह। अब मेरे पीछे ये देख सकते हैं। अगर आप पिकनिक के लिए कभी यहाँ पे आओ या घूमने के लिए तो ये इस जगह पे ऊपर ज़रूर आना। और आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे कैंटीन की भी व्यवस्था यहाँ पे है। तो आपको यहाँ पे दिखाते हैं, ये कैंटीन है यहाँ का, देख सकते हैं आप, सभी बैठे हुए। और यहाँ पे बोटिंग देख सकते हैं आप।
ये यहाँ बोटिंग के लिए है, आपको नीचे चल के दिखाते हैं। बीच में जब हम लोग गए थे उधर, तो बीच में जाके रुक गए थे आधा घंटा के लिए। आदमी ढूंढ के घर ही आ रहा था, बोलता जल्दी आओ, इतना लेट। अरे सांप देख, सांप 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 है। ओए सांप है, सांप है। तो बता दूं कि ये जू बहुत ही बड़ा है। हम लोग घूमे जा रहे हैं, अभी तक खत्म नहीं हो रहा है। तो आप अगर यहाँ पे कभी आओ तो प्लीज़ अपना टाइम निकाल के आना, क्योंकि यहाँ पे 1-2 घंटा में जू देख नहीं पाओगे आप। तो थोड़ा टाइम निकाल के आना। प्यार जता रहा कि लड़ाई कर रहा, समझ नहीं आ रहा। भालू सिंगल है, ये तो सोया होगा। अब निकला है, इसको भी पता चले हम लोग पैसा दे के आए टिकट लगा के। ले नहीं कूदेगा, मोटा है ना, मोटा आदमी कूद पाता है। जूम किया हुआ है ना। भालू ये सही है, इसको पता चल गया ना कि इतना पैसा लगा के आया, दिख जाए तो ज़्यादा अच्छा। आप यहाँ पे वॉशरूम की भी यहाँ पे व्यवस्था है, तो आप यहाँ पे कभी डरे नहीं, आएंगे तो खुलेआम आ सकते हैं। ये देखिए, ये है सांभर, पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, तो आपको जूम करके दिखाते हैं सांभर। यहाँ देख सकते हैं आप, ये है सांभर, हिरन टाइप का ही कुछ है। ये देख सकते हैं आप। चलिए आगे दिखाते हैं आपको इसका। बहुत सारा यहाँ पे ना, पकड़ते से। ये सही है, देख इसको शायद ना कोई जानवर खा नहीं सकता, इसमें कांटा रहता है पूरा, इसी को शायद वो है। आते ही ये वाइट हिरन, जूम करके देख सकते हैं, पूरा वाइट है। पता नहीं इसका नाम सफ़ेद कृष्ण मृग, नाम है ब्लैक पर दिखता है वाइट। चलते हैं सम्राट से मिलने, यहाँ पे लिखा हुआ सम्राट से मिलिए हाथी। तो चलिए आपको आगे चल के दिखाते हैं सम्राट को। सम्राट से मिलने के लिए बेताब है हम लोग। बचपन में हम लोग सम्राट के ऊपर बैठे हैं, मजाक कर रहे क्या? एक बार बैठे हम, 10 रुपया दिए थे, अच्छा लगा था बैठने में। तो चलो अब सांभर दिखाते हैं। सांभर पहले बोर्ड दिखा देते हैं। ये है सांभर, ये बोर्ड देख सकते हैं। मैं आपको सांभर दिखाता हूँ। ये सांभर दिख रहा ना, हाँ ये है सांभर। सींग बहुत बड़ा है इसका ना। मिलने के लिए बेकरार थे, वो घड़ी आ गई। हाँ तो बात में हम आपको ये बता देते हैं कि हम जिसमें मिलने के लिए आए थे, सम्राट, आपको दिखाते हैं हाथी। यहाँ पे जो ज़्यादा बच्चे लोग को देखने में अच्छा लगता है हाथी, तो चलिए आपको दिखाते हैं। यहाँ पे पास में ही हाथी, और ये गाड़ी आप देख सकते हैं, इस गाड़ी का आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपको दिखाते हैं दोनों, देखिए मिलिए सम्राट से, आपको सामने से दिखाते हैं, जल्दी आ। देख लीजिए सम्राट, ये देख सकते हैं यहाँ पे सारे बच्चे लोग, सारे फैमिली वाले आए हुए जू का मजा लेना। और ये वो गाड़ी है
जिस पे अगर आप घूमना चाहो तो घूम सकते हैं। पर आवर 40 रुपीज़। जिसको चलने में दिक्कत होती है या फिर कोई बुजुर्ग है, कोई बच्चा है, तो आप इस पे आके घूम सकते हैं। सारी फैसिलिटीज इस जू के अंदर मिलेगी आपको। खाना खा लेगा। हाय भी बोल रहे हैं। पराठा बना के लाया घर से। हाय हाय इस यार नमस्ते करे। नमस्ते। ओइस बोलने पे सुनता भी। वो ये भी करते हैं। वो भी वहाँ पर और है क्या? अच्छा। सारा बात सुनता है, मानना पड़ेगा। और मैं बोलू मेरे को बोली थी टिकट। पॉटेड डियर, चीतल, जूम करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पे बहुत सारा है, ये देख सकते हैं आप। बहुत सारी है यहाँ पे। और जूम कर नहीं है पहाड़। तो आपको बता दें कि यहाँ पे सांप घर भी है, स्नेक हाउस। तो मैं आपको दिखाता हूँ स्नेक हाउस। यहाँ पे टिकट 10 रुपीज़ है पर हेड। पर अभी शायद ठंडा का टाइम में यहाँ पे ये बंद रहता है स्नेक हाउस। तो फिर भी मैं आपको यहाँ का दिखा देता हूँ। अगर कभी आप गर्मी के दिनों में आओ तो स्नेक हाउस ज़रूर जाना। ये देख सकते हैं यहाँ का सीन। ये स्नेक हाउस, यहाँ पे बहुत तरह का यहाँ पे सांप है, बड़े बड़े सांप मिलेंगे यहाँ। तो ये देख सकते हैं आप, पीछे का कुछ सीन ऐसा है। यहाँ पे हिप्पो भी है, गेंडा। तो चलिए आपको दिखाते हैं हिप्पो को। ये पीछे इस हिप्पो को देख सकते हैं, कितना बड़ा है। और भी यहाँ पे 2 हिप्पो और है, 2 या 3 आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे 2 हिप्पो और है। देखिए इस हिप्पो को कितना। चलिए आपको घड़ियाल, मगरमच्छ दिखाते हैं। ज्यादा बच्चा तक आपको जरूरी है दिखाना, आप मेरे पीछे पीछे चल रहे थे ना। अच्छा अरे यार यहाँ का मगरमच्छ खूब यूज किए हम। लीजिए ना, यूज कीजिए और निकाल लीजिए। ये घड़ियाल है ना। बहुत बड़ा बड़ा है लेकिन। दांत पोजीशन बनाकर। वो देखिए छोटे छोटे। हाँ उसका बच्चा बहुत बड़ा, लेकिन घड़ियाल मगरमच्छ। उधर देखो, उधर भी छोटा छोटा। लंगूर लंगा दिखता हम ही लोग के जैसा ना। उसको बोलते दादा बोलते तो ना। भैया एक बार हाई कर दीजिए तो। हाय। आप भी कर दीजिए। देख रहा है, झगड़ा कर रहा है। हम लोग को देख के झगड़ा कर रहे हैं लंगूर। देख सकते हैं हमारे प्रजाति लोग। इसका भी सब्सक्राइब कर दीजिए। हाँ इसको भी बोल रहे सब्सक्राइब कर दो। आप एक बार बोल दिए ना, सुमित ब्लॉग सब्सक्राइब करें। सुमित ब्लॉग सब्सक्राइब करें। चिड़ियाघर का आनंद ले। हाँ रांची का यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे घूम के मजा आया ना। बहुत मजा आया, ऐसे भी बहुत दूर से आए हुए हैं। आप लोग कहाँ से आए? पूर्णिया बिहार से आए हैं। उतर गया। ओए इधर देख, हाई कर रहा, देख रहा। इसको भी बोल देते सब्सक्राइब कर देना, बोल देते बाबू। ओए
अरे लेमन टी है। कैसे दिया बेटा? बड़ा बिना मिलेंगे हो सकता है। तो यहाँ मेरी जू की ब्लॉग होती है ख़त्म। अगर आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। तो अब आपको मिलते हैं अगले ब्लॉग पे। जोहार।